Hello student, welcome to DSS online class. Today we will study about chapter 6, Who I Am. Student, this is the lesson that is very interesting for you also. In this lesson, we look at what we are like and how each of us different. It means we are look like the same, but there are different things in each student, in each of us. We are all interesting people in different ways, and we are all good at different things. It means we are the different interest also, and we are also different interest in different things also. As you read this thing about what you are like and what you are enjoy doing, and in this lesson we also read about what we are like and what we are not like. We do the things that we are like. हम लोगों को वही चीज़ हम लोग करते हैं जो हमें पसंद होता है और उसी में हम लोग इंजॉय करते हैं. दिस इज द स्टोरी अबाउट राधा. एंड राधा सेड दैट माय फेवरेट एक्टिविटी इज क्लाइंबिंग ट्री जस्ट आउटसाइड आवर हाउस. देयर इज अ मैंगो ट्री विच आई लव टू गो अप. एंड राधा सेड दैट हर फेवरेट एक्टिविटी टू क्लाइंब on tree, and there are a mango tree in front of his house, and she loves to go up. Its branches spread out, so it is simple to climb up the tree, and there are the simple branches are there in that mango tree, so it is easy to climb on that tree. And I can sit comfortably in the fork of two branches. And Radha also said that she climbed up and she sat in the fork of two branches very comfortably. वह बताती है कि उसे पेड़ पे चढ़ना पसंद है. उसके घर के सामने एक मैंगो का आम का पेड़ है जिस के जो ब्रांचेज हैं बहुत सिंपल हैं क्लाइंबिंग के लिए, और वो आराम से उस पेड़ के दो फार्क के बीच में आराम से बैठ जाती है. माय मदर टेल्स मी इट इज़ नॉट सेंसिबल फॉर गर्ल्स टू क्लाइंब ट्रीज. एंड राधा सेड दैट हिज मदर सेड टू हर दैट इट इज़ अ नॉट सेंसिबल थिंग्स टू क्लाइंब on a tree for a girls. उसकी माँ जो है उसे कहती हैं कि लड़कियों को पेड़ पे चढ़ना अच्छा नहीं है, होशियारी नहीं है. But one afternoon she climbed up too, and both of us sat there talking and eating raw mangoes. And both, it means Radha and her mother, both climb on that tree, and they sat on the branches of that tree, and they talking together and eating raw mangoes. When I am high up in the tree, I feel like I can rule the whole world. And Radha said that when she climb up on the tree, then she feels that she rule the whole world. राधा जो है पेड़ की ऊंचाई पे जब चढ़ जाती है तो उसे लगता है कि पूरे दुनिया पे वो शासन कर रही है, रूलिंग कर रही है. Now it is a story of Nasir. When I grow up, I want to become a seed collector. And Nasir is said that when he grew up, he wanted to become a seed collector. We have cotton seed
In our village, every year my father spent a lot of money in buying a new seeds to grow our cotton plant. And Nasir said that every year his father spent lot of money to buying a new cotton seed. Nasir कहता है कि वो बड़ा होकर के जो है वो सीड कलेक्टर बनेगा, सीड को कलेक्ट करेगा, और उसके फादर जो है हर साल जो है बहुत ज़्यादा पैसा नए सीड्स को ख़रीदने में खर्च करते हैं. My grandfather told me that many years ago he could collect the seeds from his own plants which could be sown to grow new plant during the next year. And Nasir's grandfather told him that many years ago he collect the seed from his own plant and next year he sow the same seed and there is a good harvest on that year. वह नासिर के जो है दादाजी बताते हैं कि वो एक साल खुद अपने प्लांट से सीड को कलेक्ट किए थे और उसको नेक्स्ट ईयर जो है उसी सीड को वो बोए थे. बट टुडे दैट डजेंट वर्क, सो वी हैव टू स्पेंड मनी टू बाई न्यू सीड्स एवरी सिंगल ईयर. एंड नासिर सेड दैट नाउ वी ऑल स्पेंड लॉट ऑफ मनी टू बाई अ न्यू सीड्स. आई वॉन्ट टू फाइंड आउट वाई दैट इज सो. आई वॉन्ट टू लर्न हाउ टू प्रिजर्व सीड्स सो दैट वी कैन यूज देम अगेन एंड नॉट स्पेंड मनी एवरी ईयर. और नसीर सेड दैट ही कलेक्ट द सीड्स एंड ऑल्सो प्रिजर्व द सीड्स so that these seeds sown on the next year. Nasir कहता है कि वह जो है वो सीड को कलेक्ट करेगा, उसको प्रिजर्व करेगा कि वो ख़राब ना हो, और उसी को जो है अगले ईयर में उसको बोएगा ताकि वह हर साल जो पैसे सीड्स को ख़रीदने में स्पेंट होते हैं, खर्च होते हैं, उसको खर्च होने से बचाया जा सके. नाउ दिस इज द स्टोरी ऑफ रोहित, या रोहित के बारे में स्टोरी है. एंड रोहित, इफ आई हैड अ ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी आई वुड ट्रेवल एंड ट्रेवल. एंड रोहित सेड दैट इफ ही हैव अ लॉट ऑफ मनी ही वॉन्टेड टू ट्रेवल एंड ट्रेवल. वह रोहित जो है कह रहा है कि अगर मेरे पास बहुत ज़्यादा पैसा होता तो मैं केवल घूमता ही रहता. आई वॉन्ट टू सी द माउंटेन्स ऑफ न्यूजीलैंड बिकॉज दे लुक ब्यूटिफुल इन द मैगजीन पिक्चर. एंड रोहित सेड दैट ही वॉन्टेड टू गो टू सी द माउंटेन ऑफ न्यूजीलैंड बिकॉज दे लुक वेरी ब्यूटिफुल इन द मैगजीन्स पिक्चर. वह रोहित कहता है कि उसके पास जब बहुत ज़्यादा पैसे हो जाएंगे तो वह न्यूजीलैंड के माउंटेन को देखना चाहता है और वह काफ़ी सुंदर दिखते हैं मैगजीन्स के पिक्चर्स में, तो वह उसे जो है देखना चाहता है. आई विश आई कुड सेल डाउन द अमेजन रिवर इन साउथ अफ्रीका ऑन अ राफ्ट. And he also said that he sell a raft in Amazon River. वह चाहता है कि raft से जो है वह Amazon River में जो है वह एक जगह से दूसरे जगह जाए. Dear student, raft means जो है जो river की boat होती है जिसमें उससे जो है वो लोग जो है एक जगह से दूसरे जगह तक जाते हैं. एंड आई वॉन्ट टू लीव ऑन द बीचेज ऑफ लक्षद्वीप एंड डाइव डाउन टू सी करोल. एंड ही ऑल्सो सेड दैट ही वुड लाइक टू लीव
इन द बीचेज ऑफ लक्षद्वीप, वह लक्षद्वीप के किनारे जो समुद्र का किनारा है वहाँ रहना चाहता है। एंड डाइव डाउन टू सी करोल, और वहाँ से जो है वो करोल को देखना चाहता है डाइव करते हुए। आई सपोज आई शुड गो टू द कोणार्क टेम्पल इन ओरिशा और ओल्ड सिटी इन बीजिंग इन चाइना एंड द पिरामिड्स इन इजिप्ट। एंड ही वॉज ऑल्सो सेड दैट ही वॉन्टेड टू गो द कोणार्क टेम्पल इन ओरिशा एंड ओल्ड सिटी इन बीजिंग इन चाइना एंड द पिरामिड इन इजिप्ट। वह जो है कोणार्क टेम्पल जाना चाहता है जो ओडिशा में है, और बीजिंग में जाना चाहता है चाइना की जो कैपिटल है, और इजिप्ट के पिरामिड को भी देखना उसे पसंद है। बट व्हाट आई एक्चुअली इंजॉय टू सीइंग नेचर मोर देन ओल्ड बिल्डिंग। एंड आफ्टर दैट ही सेड दैट ही वांटेड टू सी द नेचुरल सीनरी मोर देन द ओल्ड बिल्डिंग। वह नेचुरल सीनरी को जो है देखना ज़्यादा पसंद करता है ओल्ड बिल्डिंग्स, पुराने इमारतों के अलावा वह नेचर की सुंदरता को देखना उसे ज़्यादा पसंद है। सरबजीत, एंड दिस इज द स्टोरी अबाउट सरबजीत। व्हाट मेक्स मी वेरी एंग्री इज व्हेन पीपल डोंट बिलीव मी व्हेन आई एम टेलिंग द ट्रूथ। एंड सरबजीत इज सेइंग दैट ही बिकम वेरी एंग्री व्हेन पीपल डोंट बिलीव ही। सरबजीत कहता है कि जब लोग उस पर विश्वास नहीं करते हैं तो उसे बहुत गुस्सा आता है। फॉर एग्जाम्पल आई टेल माई टीचर्स दैट आई कुडेंट डू माई होमवर्क बिकॉज रवि बोरोड माई एंड फॉरगेट टू रिटर्न इट। एंड सरबजीत सेड दैट हिज टीचर कुड नॉट बिलीव हिम when he said that he gave the copy to the Ravi and forget to take it, therefore he didn't complete his work। वह जो है अपने टीचर से कहता है कि वो अपनी कॉपी रवि को दे दिया था और उससे लेना भूल गया था, इसीलिए उसने होमवर्क नहीं किया है, तो टीचर उसकी बातों पे विश्वास नहीं करते हैं। और I tell my parents that it was not me but my little brother who started the fight, and sometimes he told to his parents that he started the fight, my brother started the fight, but his parents didn't believe upon him। kabhi kabhi जब वह अपने पेरेंट्स से कहता है कि उसका छोटा भाई लड़ाई शुरू किया, तो उसके जो पेरेंट्स हैं उसके ऊपर बिलीव नहीं करते हैं, विश्वास नहीं करते हैं। और इफ आई टेल माय टीचर दैट आई रियली डिड स्टडी फॉर द टेस्ट इवन इफ आई हैव गॉट बैड मार्क्स, एंड व्हेन ही सेड टू ए टीचर that he studied well, he studied hard, but even he have got bad marks, then the teachers don't trust him, don't believe him। जब वह अपने टीचर से कहता है कि वो मेहनत तो किया है बट उसे कम नंबर मिले हैं, तो जो टीचर्स हैं उनके उसके ऊपर बिलीव नहीं करते हैं, विश्वास नहीं करते हैं। दे ऑल look at me as if they think I am telling lies, and all of them look at me and they thought that he was telling a lie। सभी जो है सरबजीत की तरफ देखते हैं जैसे कि वह झूठ बोल रहा हो। The look on their faces really angered me, and when everyone look at his faces
he also become very angry. Sometimes I have to look down at my shoes and count to tell so that I don't show that I am angry. And after that, he look at his shoes and count 1 to 10 so that he didn't become more angry. And he hide himself to show that he was not angry. Okay? Now, this is the story of Dolma. Dolma is a girl, and it is a story about Dolma. When I grow up, I am going to be the Prime Minister of India. And Dolma said that when she grew up, she became the Prime Minister of India. Dolma kehti hai ki jab wo badi hogi to Bharat ki pradhanmantri banegi. People always laugh when I say that. And when she said, the people who heard about this, they laugh at her. And but I am sure that I will do it. And she sure that she will become the Prime Minister of India. वह कहती है कि वह जो है बड़ा होके भारत की प्रधानमंत्री बनना चाहती है, और वो कहती है कि मैं ऐसा करूँगी. Everyone in my class ask me what to do when they have problem. And everyone in her class, if they have faces a problem, they ask for the solution. जब भी कोई उसके क्लास में प्रॉब्लम होती है तो सभी लोग उससे सलूशन के लिए पूछते हैं. एंड माई टीचर ऑलवेज ट्रस्ट मी वैन समथिंग नीड्स टू बी डन इन स्कूल. एंड हर क्लास टीचर ऑल्सो ट्रस्ट हर. एंड वैन समथिंग नीड्स टू बी डन इन स्कूल, उसकी क्लास टीचर भी उसके ऊपर जो है बहुत ट्रस्ट करती हैं, और जब भी स्कूल में कोई एक्टिविटी होता है उससे पूछती हैं. आई वॉन्ट टू मेक थिंग्स बेटर फॉर एवरीवन. एंड डोलमा सेड दैट सी वॉन्टेड टू मेक थिंग्स बेटर फॉर एवरीवन, कि वह जो है वो ऐसी चीज़ों को बनाना चाहती है कि जिससे सबका भला हो. सब I want us to have good hospitals and roads and school. And she tells that when she became the Prime Minister of India, she made good hospital, good roads and good quality of schools. I want to make sure that there are so many good scientists in India who will invent cure for disease and send a spaceship to Mars. And she also told that she have a good scientist who invent and cure for diseases, and she they also send a spaceship to Mars. वह कहती है कि वह जो है जब प्राइम मिनिस्टर बनेगी तो उसके पास अच्छे साइंटिस्ट होंगे जो नए नए चीज़ों को इन्वेंट करेंगे, बीमारियों का क्योर करेंगे, और वह जो है मार्स पे जो है एक स्पेसशिप को भेजेगी जब वह भारत की प्रधानमंत्री बन जाएगी. नाउ स्टूडेंट, आई थिंक you understand. And this is the story about Peter. Yeah, Peter ke story hai. Peter jo hai apne bare mein keh raha hai. My favorite day is the second Sunday of every month. And Peter said that his favorite day is the second Sunday of every month.
पीटर कह रहा है कि उसका पसंदीदा दिन जो है महीने का दूसरा रविवार होता है. ऑन दिस डे द होल फैमिलीज ऑलवेज गो टू द सिनेमा हॉल टू सी अ फिल्म एंड ऑन दिस डे हिज फैमिली वेंट टू द सिनेमा हॉल टू सी द फिल्म. उसका पूरा परिवार उस दिन सेकेंड संडे को जो है महीने के सेकेंड संडे को उसका परिवार सिनेमा हॉल जाता है फिल्म देखने के लिए. माई फादर गेट्स द टिकट इन एडवांस एंड ही ऑल्सो सेड दैट हिज फादर बाय द टिकट इन एडवांस एंड ऑल ऑफ अस माई ग्रैंड मदर माई पेरेंट्स माई टू ब्रदर एंड आई टेक द बस देयर एंड ही सेड दैट हिज ग्रैंड मदर हिज पेरेंट्स एंड हिज टू ब्रदर्स ऑल्सो वेंट देयर बाई बस. वह जो है सिनेमा देखने के लिए उसकी दादी उसके पेरेंट्स माता पिता उसके दो भाई बस से सिनेमा देखने के लिए जाते हैं. इन इंटरवल माई फादर buys us peanuts and I love to sit in the darkness of the hall eating and watching the film. And in interval time, interval के समय उसके parents जो है उसके लिए peanuts मूँगफली खरीदते हैं और वह hall में बैठ करके अंधेरे में उसे देखते हुए पीनट को खाना उसे अच्छा लगता है. इट मीन्स इन द इंटरवल ही एंड हिज पेरेंट्स हिज ब्रदर ऑल्सो ईट द पीनट इन द डार्कनेस ऑफ सिनेमा हॉल एंड दे आर बोथ वॉचिंग एंड ईटिंग पीनट्स. आफ्टरवर्ड्स वी ऑलवेज स्टॉप टू ईट आइसक्रीम and after that we are always stop to eat ice cream. उसके बाद से जो है हम लोग ice cream खाना बंद कर देते हैं. Everyone is in the good mood and we all feel very lucky that we are such a happy family. And he also said that we are very lucky to have that type of family. पीटर कहता है कि इस तरह हम लोग सभी अच्छे मूड में होते हैं और हम लोग बहुत लकी हैं कि हमें ऐसा परिवार मिला है कि जो हमें पिक्चर दिखाने के लिए ले जाता है. डियर स्टूडेंट ये चैप्टर जो है यहाँ पे ख़त्म होता है एंड क्वेश्चंस आंसर मैं आफ्टर क्लासेस जब एंड होगा तो मैं क्वेश्चन आंसर इसके भेज दूंगा. आई थिंक यू ऑल अंडरस्टैंड दिस चैप्टर वेरी वेल. थैंक्स थैंक यू थैंक फॉर वॉचिंग द वीडियो. थैंक्स.